निकलाऊंगी अब उड़ जाएगा। ओहो लग रहा है कि बड़े चलिए अब हो गया। रजिया अब ले लो बढ़िया घूम कर ले लो वीडियो बनाओ भैया अब दिखाई तक क्लोज हो बस ले अब हिला मत पाइए बस कर दिया वो तो हाथ से पकड़ा जाता है। अब चलिए इसमें, उसमें जाएगा तो नहीं, चटक जाएगा। उधर से नहीं जाएगा, चटक जाएगा उधर बीच पानी में। चटक जाएगा हाँ, मतलब पानी नहीं है अंदर, गिनाव नहीं जाएगा उस पर। अच्छा इसी के गहरा गहरा में इधर गहरा है। कुछ ठिकाना मत पैसा पहले अच्छा वो अंकल बैठे उनसे कहो ना बैठ जाओ दादा नहीं मैं तो उतरूंगा ठीक से पैंट में तो प्रेजेंस कूल रखा मैं तो कूल ही था पापा एक और पापा अंकल जी ने कहा मैं तो यूएस में सब दोबारा जाना है नौकरी के लिए खत्म आ गई टीवी तो कितना डूबते हैं अंदर है जैसे भी फाड़ी हुई है तो क्रूज शिप से मिल लॉस एंजलिस का सबसे खूबसूरत बांध मोरेल डैम, जहां अभी वर्तमान में सैकड़ों प्रकार की प्रजातियों के पक्षी यहां आते हैं और यहां आकर इस मौसम का आनंद लेते हैं। जब घना केवला देव की बात करें तो केवला देव में पक्षियों की जो उपस्थिति है वो यहाँ से कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। यहाँ पर भी उतने ही प्रकार के, बस सिर्फ इतना सा है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने लाखों करोड़ों रुपया का बजट देके घना पक्षी विहार भरतपुर को संरक्षित किया है। लेकिन लालसोट का मोरेल डैम सैकड़ों प्रकार की प्रजातियों की उपस्थिति होने के बावजूद आज तक इसके संरक्षण के लिए, इसके संवर्धन के लिए अभी तक कोई प्रयास नहीं किया गया है। मैं आप सभी से गुजारिश करता हूं, आवाज़ उठाएं, मोरेल डैम पक्षी विहार घोषित हो। मोरेल डैम को पक्षी विहार घोषित किया जा सके, जिससे लालसोट का ये मोरेल डैम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पक्षी विहार के मानचित्र पर आ सके और इन पक्षियों का जो लालसोट क्षेत्र के वातावरण के अनुकूलन हो रहा है, इनका संवर्धन संरक्षण हो सके।